हे गाइस, तो स्वागत है आप सभी लोगों का एक और मज़ेदार गेम प्ले वीडियो में। तो आज हम हमारी सीएस रैंक में रैंक पुशिंग करने वाले हैं। मैं आपको दिखा दूं, मैं अभी डायमंड 3 पर हूं और मेरे 4 स्टार हैं और मुझे अभी और 2 स्टार चाहिए। तो देखते हैं अभी आज हम डायमंड 4 पे पहुंच पाते हैं या नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ गाइस, यार अभी तक आप चैनल पर नए हो तो यार प्लीज़ चैनल को जाके सब्सक्राइब करो, और वीडियो आपको पसंद आए तो आप लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो शेयर कीजिए तो दूसरे लोगों को भी पता चल पाए। और आज हम सिर्फ शॉट गन ही लेकर खेलने वाले हैं। देखते हैं अभी हम पहले में WSP लेते हैं। सिर्फ शॉट गन ही चाहिए हमें। देखते हैं अभी दूसरे राउंड में हमारे हाथ में शॉट गन आ पाती है कि नहीं। वो एक आ रहा है बंदा, दो आ रहे हैं। अरे पूरी स्क्वाड आ गई। First blood. मैंने एक बंदे को तो किल कर दिया है। ये मैक्सिम यार घुमा रहा है। मैं ये ठीक है, ये मैक्सिम मिल रखा है यार। ये मैक्सिम कितना डेंजरस है यार, बहुत ही मतलब बहुत ही। Double अरे kill. किल चोरी। ठीक है, 1 किल और 800 का डैमेज है हमारा। अभी शॉट गन मिल जाएगा। ठीक है, मैक्स 7 ले। अरे यार M10 ले ली। ठीक है कोई बात नहीं, अभी हम M10 से ही खेलने वाले ये पूरा राउंड, मतलब कि ये वाला राउंड। कोई बात नहीं, M10 आ गई। ठीक है चलेगा। दूसरे राउंड में हम ले लेंगे मैक्स 7। मतलब कि अरे यार ये एक बंदा नॉक हो गया हमारा। अरे CR7 ऑन करके उसको मैं हेल्प कर देता हूँ ताकि यार हमें भी कोई डैमेज ना पड़ पाए। First blood. Help me! हो रहा है, एक बंदा आ रहा है सामने से। हेडशॉट ओपी बोलते हैं। पीछे से आ गया वो। अरे यार नॉक हो गया मैं। कोई बात नहीं, ये लोग खत्म ही कर देंगे उसको अभी। Double kill. अच्छे यार, स्क्वाड मेंबर भी अच्छे मिले। ठीक है अभी मैक्स 7 लेते हैं। किधर आ गया? हाँ ठीक है चलेगा, मैक्स 7 ही लेंगे अभी हम। ये पूरा मैच हम अभी शॉर्ट्स गन से ही खेलने वाले हैं, भले ही कोई भी मैप आएगा। मतलब मैप तो एक ही रहेगा, लेकिन जगह भले ही कोई भी आ जाए। अरे यार हेलमेट ले लेते हैं। देखते हैं अभी इस राउंड में क्या होता है। अभी हमारे सिर्फ 2 ही किल्स है और 1100 का डैमेज है। देखते हैं यार अभी हमारा CR7 भी चार्ज नहीं हुआ है। ये एक बंदा इधर आ गया। First blood. चलो एक को तो मार दिया हमारे टीम मेंबर्स ने।
अरे ये आर पार कैसे मारा बे इसने? ठीक है यार, Double kill. कोई बात नहीं, एक राउंड हार चुके हम। हाँ अब कुछ होगा ना। अभी हम हमारा देसी कट्टा लेने वाला है। अभी हमारा CR7 भी चार्ज है। स्क्वाड मेंबर्स को साथ ही रहना है यार। ये आने दो सभी को यार, बोलो चूतिया लोग को आने दो। First अरे blood. यार CR7 नहीं लगा। अरे यार मैंने नोबड़ापंती कर दिया यार, मैंने बॉट गिरी कर दी यार इधर। भाई सभी बंदों को लाइक दे देते हैं। हमारे टीममेट्स भी अच्छा ही खेल रहे हैं। भाई को पीछे से पड़ रही है Double यार। kill. ये इमोट किया इसने, मैक्सिम ने इमोट कर दिया यार, बहुत बड़ी गलती कर दी उसकी ज़िंदगी की उसने। अभी तो ये राउंड हम जीतेंगे ही। ये राउंड क्या, हम पूरी मैच जीतने वाला है अभी। उसने इमोट कैसे कर दिया? एक तो प्रॉब्लम है उन सब के पास लॉन्ग रेंज है और मैं शॉटगन ही ले लाऊं, लेकिन कोई बात नहीं। हम लोग वैसे भी आज शॉटगन से ही खेलना है क्योंकि मुझे शॉर्ट रेंज में यार जहर प्लेयर बनना है। हमारा रोटेशन लेते पीछे से जाते हैं। मेरे इस वाले प्लेयर First blood. ये मैक्सिम ही है ना? ले भाई, हाँ भाई, क्या था भाई, इमोट दिखा रहा था, क्या हुआ? Double kill. Double kill. चलिए जैसे तैसे करके राउंड तो हम निकल रहा है। वैसे भी मेरे इतने कोई किल्स भी नहीं है, 2 ही किल्स है। वो आएंगे वैसे ही मैं नीड कर दूंगा। उनके कोई बात नहीं, एक नीड कर देते हैं, First blood. एक नीड इस तरफ कर देते हैं।
Double kill. लोग नीचे उतर जाते, एक काम करते। अरे Triple यार kill. ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन ये राउंड तो हम ही जीतने वाले अभी। मेरे अभी भी 2 ही किल है यार, दिल से बुरा लग रहा है यार, क्या करें। Go, go, go! First blood. और ये मैच तो निकल गया। चलो मेरी स्क्वाड में से मैं ही सबसे बुरा खेला हूँ, सबसे बुरा। सिर्फ 3 ही किल्स है मेरा, से इसके भी 3 ही है। कोई बात नहीं यार, फिर भी वो लोग सभी सबको लाइक दे देते हैं। वो लोग सभी वेपन यूज़ करे तो मैं सिर्फ शॉर्ट गन से यूज़ कर रहा था। ठीक है, अभी हम एक और मैच खेलेंगे और डायमंड 4 पे पहुंचने के लिए जल्दी से फटाफट से जाते हैं, वापस एक और मैच खेलते हैं। Join the battle. सॉरी गाइस यार, आज थोड़ी दूसरी चीज़ों की भी आवाज़ आ रही होगी क्योंकि आज थोड़ा गला ख़राब है। यार कोई भी किल नहीं निकल पाया यार, एक भी। कोई बात नहीं, होता है ऐसा। अरे यार अभी क्या करे।
ठीक है कोई बात नहीं, P90 ले लेते हैं। इसके अगले राउंड में शॉटगन ले लेंगे वापस से। First blood. Double kill. Double kill. अरे Triple यार kill. ग्लू वॉल नहीं लग पाया। ठीक है कोई बात नहीं, अभी हमारे पास शॉटगन आ चुकी है। ये CR7 भी थोड़ी देर में चार्ज हो जाएगा, तब तक हम सेफ खेल लेते हैं थोड़ी देर, फिर रश करेंगे इन पे। इस बार तो यार बेस्ट ही दूंगा यार। बेस्ट देना है मुझे अपना। ठीक है CR7 भी चार्ज हो गया। अब चलो उनके पास। हमारा एक प्लेयर तो उनके घर के पास पहुंच गया यार। First blood. Double kill. अरे यार बच गया यार, काफ़ी डैमेज होगा ये बंदा। अभी देखते हैं ये भाई 1v2 कर पाते हैं कि नहीं। अरे Triple यार kill. ऐसा नहीं चल पाएगा यार, ऐसे तो कभी नहीं आगे बढ़ पाएंगे यार। पर तो कोई कवर भी नहीं है हमारे पास। ये मैच भी हमें निकालना होगा, तो हम डायमंड 4 पे आ जाएंगे यार फटाक से। हमारे स्क्वाड मेंबर आगे जा रहे हैं, हम भी जाते हैं। वो नीड कर रहे हैं वो लोग। First blood. Triple kill. इस बार तो उनको घुस घुस के मारा है यार, मज़ा आ गया। चलो कोई बात नहीं, अभी बाकी के 2 राउंड भी ऐसे ही निकल जाए तो अच्छा होगा।
एक लाल कपड़े वाला बंदा इस तरफ ही आया था। First blood. अरे यार बेफिजुल का हमारा CR7 यूज़ हो गया। ठीक है कोई बात नहीं। इस बंदे के पास से ग्लोवल भी हमें मिल चुका। हेल्थ कर लेता हूँ मैं। वैसे भी उनका भी एक ही बंदा बाकी है। Double ठीक है चलो हमारे kill. प्लेयर ने मार दिया उसको। इस बार यार एक किल उसने ज़्यादा कर दी। ये वो ऊपर वाला ही मार रहा है। First blood. Double kill. जीत चुके यार ये राउंड भी हम। और यार वीडियो भी थोड़ी ज़्यादा ही बड़ी बन चुकी है, इसलिए थोड़े थोड़े कट सीन चलते ही रहेंगे, उसमें काटते रहूँगा मैं वीडियो को थोड़ी थोड़ी जगह पे। और यहाँ पे आज हम डायमंड 4 पहुँच चुके, तो कल शायद से हम देखेंगे हीरो 1 तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। मतलब कि अभी तक हम 2-3 बार खेल के हीरो 1 पहुँचने की कोशिश करेंगे। ठीक है गाइस, तो आज की वीडियो में बस इतना ही यार। और अभी यार चैनल पे नए हो तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। ठीक है चलिए बाय।